Hello dear students, hello everybody. We are here again together for learning the second part of Unit 6, Administrative System and Architecture during the Medieval Age. In the first part, previously we have understood which years are known as Medieval Age, which time period is known as Medieval Age, as well as we understood the details of the lesson. In that we understood what is Lokdairo, what is Palya, and when Palya were sung by the people, and then we understood the administrative system during the Rajput Age. In that we have seen different examples of King Yashaskara, who was selected by the Brahmin group in Kashmir. In Gujarat, Kumarpal was selected as the successor by the Council of Minister. So this was the policy of choosing the next king. Then we understood the administrative system in villages. In that we understood that the head of panchayat, and panchayat looked after the administration of villages, and the head of panchayat was Mukhi or Sarpanch. And Gram Sabha also helps the people for justice. They levied different tax for their income, and this is how the system run. Then we understood second part, that is literature. In literature we understood that literature means the work done by the poets and authors and writer in the in presenting the history for the future generations. In that we have seen different examples also, that Srihars wrote Nand Naishadha Charita. Then Shishupal Vadh was composed by Magh, great Sanskrit poet Magh. Then Kumalpal Charita was wrote by Hemchandracharya, and one of the greatest grammar book was composed by Hemchandracharya and Kumarpal, and the name of the book was Siddhem Sabdanushasan. That name consists Siddharaj, the Siddh, and Hemchandracharya, Siddhem Sabdanushasan. Then we understood different work and different work done by poets. Now let us see the third point in this lesson about architecture. So I request you to pay attention on the first line. Among the various constructions during the Rajput Age, temple construction is noteworthy. The Rajput kings were fond of constructing grand and artistic buildings. The architecture and sculpture of that time is evident from the temples, forts, palaces, lakes, etc. So in this paragraph we came to know that during that time, during the Rajput Age or medieval time period, the construction of temples and different architecture like forts, palaces and lakes were noteworthy. And there are some famous temples still that exist in the current time period, and the detail about that we'll see in the next paragraph. So look at second paragraph. Among the temples, Khajuraho in Madhya Pradesh and Puri temple of Lord Jagannath are famous for their architecture and sculpture. These two temples, Khajuraho temple, which is shown in the picture 6.4, which is shown in the picture 6.4, and the another temple that is shown in 6.3. The name of the temple is the Thanjavur temple. The Sun temple of Konark was also built during that time. The Konark temple was constructed with great finance and was shaped like a chariot driven by seven horses. Among the other Sun temples of India, the Martan temple of Kashmir and the Modera Sun Temple of Gujarat are famous. A prominent feature of the Modera Temple is that the first ray of the sun
falls directly on the idol. Here in second paragraph, the specific temples that were constructed during that time period and that are famous till now are mentioned. The first temple is Khajuraho temple, which is in Madhya Pradesh. Then Puri temple of Lord Jagannath. They both the temples are famous for their architecture and sculpture. Architecture means the style of construction, and sculpture, the small designs carved on the stone face, is known as sculpture. The another two temples that are mentioned, that is the Sun Temple of Konark, which is famous. The Konark temple was constructed with great finance and was shaped like a chariot driven by seven horses. The speciality of the Sun Temple of Konark is the chariot. Chariot jise kaha jata hai, rath jo chala jata hai, seven horses uske aage bandhe hue hote hain. Aur ye jo sculpture hai usi ke karan Sun Temple Konark ka kafi famous hua hai. And the another temple, that is Martin Temple of Kashmir and Modhera Sun Temple, jo hamare Gujarat mein hi hai, they are very famous. Specific characteristics of the Modhera Sun Temple. It is, the feature of Modhera Temple is that the first ray of the sun fall directly on the idol. यानी कि यहाँ पे कहा गया कि Modhera Sun Temple famous है क्योंकि उसकी एक खूबी या खासियत ये है कि जब भी सूर्योदय होता है, जब भी सूरज उगता है, निकलता है, तो उसकी जो पहली रे होती है वो कहीं और मंदिर के पार्ट पर नहीं गिरती, पर वो सीधी जो मंदिर में भगवान की जो मूर्ति है उसी के ऊपर उसकी पहली रे आके गिरती है. तो यही उसकी एक स्पेशलिटी है, उसका कंस्ट्रक्शन ही ऐसा किया है. दैट इज़ वाई द Modhera Sun Temple इज फेमस. नाउ लेट अस मूव टुवर्ड्स द थर्ड पैराग्राफ. द इलोरा केव्स ऑफ डेक्कन हैव केव्स रिप्रेजेंटिंग थ्री religions, Hinduism, Buddhism and Jainism. One among these is the Grand Kailas Temple. The Elephanta Caves near Mumbai have a beautiful three-faced sculpture of Lord Shiva. The Meenakshi Temple of Madurai is famous all over India, and the temples of South India are especially well known for their imposing gateways called Gopurams. After hearing about the fame of such grand temples, many foreign invaders came to loot them. The magnificent Somnath Temple of Gujarat was attacked many times. In the third paragraph, we'll see about different caves and temples also. In that, the caves of Ellora caves of the Deccan, it is a physiography of India. As we know that India has different physiography, जिसमें land, then mountains, valleys, ये सारी चीज़ें होती है. Deccan उसे कहा जाता है जो समंदर की जो ज़मीन होती है उससे वो ज़मीन ऊपर हो, एंड दैट इज़ वाई द वाटर ऑफ द ओशंस डू नॉट क्रॉस इट्स बॉर्डर बिकॉज इट हैज़ अ Deccan ऑन द बाउंड्रीज. क्योंकि वो Deccan जो होता है वो समुंदर की सपाटी से काफ़ी ऊपर होता है, तो समुंदर का पानी वहाँ पे नहीं आता. और उसी के बारे में बात की है कि द Ellora केव्स ऑफ Deccan हैव केव्स रिप्रेजेंटिंग थ्री रिलीजन. जो Ellora केव्स है वो तीन रिलीजन, तीन धर्मों को बयां करती है, जिसमें हिंदू, बुद्ध और जैन, ये तीनों धर्म के काफ़ी वहाँ पे पेंटिंग्स, स्कल्पचर वर्क किया गया है. वन अमंग दिस इज द ग्रांड कैलास टेम्पल, जिसमें कैलाश टेम्पल जो काफ़ी बड़ा है वो भी काफ़ी फेमस. द एलिफेंटा केव्स नियर मुंबई हैव अ ब्यूटिफुल थ्री फेस्ड स्कल्पचर ऑफ लॉर्ड शिवा. एलिफेंटा केव्स के अंदर लॉर्ड शिवा का जो थ्री फेस, जो तीन फेस वाले लॉर्ड शिवा है, उसकी जो स्कल्पचर वर्क है उसके कारण काफ़ी फेमस हुआ है. द मीनाक्षी टेम्पल ऑफ मदुराई इज़ फेमस फॉर ऑल ओवर India for its sculpture work. The Meenakshi Temple of Madurai. The temples of South India, वो भी काफ़ी famous हैं,
क्योंकि उनके जो काफ़ी बड़े विशाल गेटवेज़ होते हैं टेंपल के बाहर जो एंटर होने के लिए बनाया जाता है गेटवेज़, वो काफ़ी फेमस होते हैं और उसको एक स्पेसिफिक नाम भी दिया है जिसका नाम है गोपुरम्स। गोपुरम्स ये कई बार एग्ज़ाम में भी आता है और ये जो सारे टेंपल्स और जिनके कारण वो फेमस है वो सारी चीज़ें आपको याद रखनी होगी क्योंकि वो कई बार एमसीक्यू में भी आता है, फिल इन द ब्लैंक्स भी आता है और ऐसे छोटे छोटे कई सारे क्वेश्चंस ऐसे पैराग्राफ में से ही आते हैं। आफ्टर हियरिंग अबाउट द फेम ऑफ सच ग्रैंड टेम्पल्स मैनी फॉरेन इन्वेडर्स केम टू रूट देम। अगर इतने विशाल भव्य और आलीशान मंदिर है तो ये जाहिर सी बात है कि कई चोरों की नज़र उसके ऊपर पड़ेगी और यही एक कारण है कि ये जो काफ़ी आलीशान जो मंदिर है उनको कई बार लूटा जा चुका है, जिसमें से द सोमनाथ टेम्पल ऑफ गुजरात वो भी कई बार लूटा गया है अरब्स के देशों में जो लोग रहते हैं उनमें से कई बार गुजरात में, इंडिया के कई पार्ट्स में उनके द्वारा ऐसा लूट का इंसिडेंट उन्होंने किया है। सो आई होप अप टू हियर दिस पॉइंट इज़ क्लियर। आर्किटेक्चर यानी जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन है उसकी स्टाइल, इसमें हमने देखा कि कई सारे टेंपल्स मंदिर फेमस है और क्यों फेमस है वो भी हमने पढ़ा। तो ये जो सारे नाम से खाजुराहो टेंपल, देन पुरी टेंपल, कोणार्क सन टेंपल, मोढेरा सन टेंपल, मार्टन टेंपल, ये सारे नाम आपको याद रखने हैं वो कहाँ पे सिचुएटेड है, जैसे कि मार्टन टेंपल। और सामने अगर आपको मैच द लिस्ट में से कोई स्टेट का नाम चुनना हो तो आप मार्टन टेंपल के आगे उसे चूज़ कर सकते हैं काश्मीर, क्योंकि वो वहाँ पे सिचुएटेड है। वैसे ही केव्स के बारे में भी है। नाउ लेट अस सी द नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज़ महमूद गजनी। महमूद गजनी यू कैन सी इन द पिक्चर 6.5 रूट ऑफ महमूद गजनी, ही इज़ वे बियॉन्ड पाकिस्तान, जहाँ से वो आया था इंडिया में और कई बार उन्होंने ऐसा काम किया जिसे वो लूट करना चाहते थे सोमनाथ टेम्पल को। सो लेट अस स्टडी दिस पॉइंट। दो द राजपूत एज इज़ वेल नोन फॉर इट्स वैलर एंड सेक्रीफाइस, इट ऑल्सो सॉ द कंस्ट्रक्शन ऑफ मैनी ब्यूटिफुल एंड एम्पोजिंग बिल्डिंग्स, मैनी फॉरन इन्वेडर्स इन्वेडेड इंडिया ड्यूरिंग दिस टाइम। राजपूत एज वैसे तो काफ़ी फेमस है फॉर इट्स वैलर एंड सेक्रीफाइस, उनकी जो ब्यूटी, उनकी जो काफ़ी आलीशान चट्टाने बिल्डिंग्स, वो सारे पैलेसेस और सेक्रीफाइस, दे आर रेडी टू सेक्रीफाइस एवरीथिंग इवन द लाइव्स, चाहे वो राजपूत किंग हो या राजपूतानी उनकी क्वीन हो, सारे लोग रेडी रहते थे। दे वर द वर्शिपर्स ऑफ ट्रूथ, वो सच के लिए कुछ भी कर सकते थे। पर उनके टाइम में कई बार ऐसा भी हुआ है कि कई जो फॉरेन इन्वेडर्स, ऐसे जो राजा फॉरेन से आते थे, वो कई बार ऐसा काम भी कर चुके हैं कि सोमनाथ टेंपल उसके साथ साथ कई और टेंपल वो लूट लेना चाहते थे, उनमें से जो भी जवेरात, डायमंड्स, जो भी काफ़ी प्रीसियस थिंग्स होती हैं वो अपने साथ ले जाना चाहते थे। तो ऐसा ही एक किस्सा है, लेट अस स्टडी फर्दर। महमूद गजनी द सुल्तान ऑफ गजना अटैक्ड इंडिया मैनी टाइम्स बिटवीन 1000 CE एंड 1075 CE इन स्पाइट ऑफ फेसिंग प्रॉब्लम्स ड्यूरिंग द अटैक्स। महमूद गजनी जो एक ऐसा ही किंग था हु वॉज द सुल्तान ऑफ गजना, अटैक्ड इंडिया मैनी टाइम्स फ्रॉम 1000 CE, CE मीन्स करंट ईरा और यस सी मीन्स करंट ईरा और क्राइस्ट ईरा एंड अप टू 1075 CE। इन स्पाइट ऑफ फेसिंग प्रॉब्लम्स ड्यूरिंग द अटैक्स ही कंटिन्यूड टू प्लंडर इंडिया विथ फुल फोर्स। ड्यूरिंग वन सच अटैक व्हेन गुजरात वॉज अंडर भीमदेव सोलंकीज रूल ही प्लंडर्ड सोमनाथ, ऐसे ही कई बार अटैक किया था जिसमें एक बार उन्होंने गुजरात के ऊपर भी अटैक किया था जिसमें सोमनाथ टेंपल को वो लूटना चाहते थे। उस टाइम पे गुजरात के जो किंग थे वो थे भीमदेव सोलंकी, वो वहाँ पे रूल कर रहे थे। मैनी पीपल फ्रॉम सौराष्ट्र एंड गुजरात
ज्वाइंट भीमदेव सोलंकी एंड ट्राइड टू प्रोटेक्ट सोमनाथ। कई और भी राजाएं उनके साथ थे, कई सारी सेनाएं भी उनके साथ थी, पर वो महमूद गजनी को हरा नहीं पाए और वो सोमनाथ टेम्पल को प्लंडर करने में, लूट करने में सफल रहे। एंड दैट इज़ व्हाट इज सेड, भीमदेव सोलंकी एंड मैनी पीपल फ्रॉम सौराष्ट्र एंड गुजरात ज्वाइंट एंड ट्राई टू प्रोटेक्ट सोमनाथ बट दे फेल्ड। सो दिस इज़ द इंसिडेंट वैन ही अटैक्ट सोमनाथ मैनी टाइम्स। ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने 17-18 बार गुजरात के सोमनाथ टेम्पल को लूटने के लिए उन पर अटैक किया था और वो सारी बार हारता ही जाता था, बट ही डिड नॉट लूज हिज करेज और आखिर में वो सफल हुए और उन्होंने सोमनाथ टेम्पल लूट लिया। नाउ लेट अस सी द नेक्स्ट पॉइंट, चेंज ऑफ पावर एट दिल्ली। आफ्टर द डिमाइज ऑफ महमूद गजनी द लीडर्स ऑफ गजना स्टार्टेड वेइंग फॉर द थ्रोन। हाउएवर द राजपूत किंग्स डिड नॉट टेक एडवांटेज ऑफ हिज वीकनेस। मीनवाइल शहाबुद्दीन गोरी एस्टैब्लिश्ड हिज स्ट्रॉन्ग रूल इन गजना एंड डिसाइडेड टू अटैक इंडिया। हिज इंटेंशन वॉज नॉट टू लूट बट एस्टैब्लिश्ड हिज रूल हियर। एज वी नो दैट महमूद गजनी जो कई बार इंडिया के ऊपर अटैक कर चुका था, नाउ एज ही वॉज सक्सेसफुल इन प्लंडरिंग सोमनाथ टेम्पल, धीरे धीरे उन्होंने अपनी साम्राज्य बढ़ाना स्टार्ट किया एंड उन्होंने अपना साम्राज्य भी काफ़ी डेवलप कर दिया था। बट जैसे ही महमूद गजनी की डेथ हुई, जैसे उनका डिमाइस हुआ, द लीडर्स ऑफ गजना स्टार्टेड वेइंग फॉर द थ्रोन। जैसे उनकी डेथ हुई, जो बाकी के जो लीडर्स थे वो राजा बनने की लालच में अंदर ही अंदर वो लड़ते रहते थे और उस टाइम पे राजपूत किंग्स थे, उन्होंने इस चीज़ का एडवांटेज नहीं लिया। पर उस टाइम पे शहाबुद्दीन गोरी जो गजना में रूल कर रहा था, उसने डिसाइड किया कि वो इंडिया के ऊपर अटैक करेंगे और वो अपना जो रूल है वो इंडिया में एस्टैब्लिश करेगा। बट उसमें एक चीज़ डिफरेंट थी कि वो इंडिया को लूटना नहीं चाहता था, वो अपना बड़ा साम्राज्य एस्टैब्लिश करना चाहता था। एंड दैट इज़ वॉज वॉट इट इज़ सेड इन फर्स्ट पैराग्राफ। इनिशियली ही वॉजंट सक्सेसफुल, ही कुड नॉट फॉरगेट हिज डिफीट बाई क्वीन नाइकी देवी ऑफ अनहिलवाड़ पाटन एंड देयर फॉर डिड नॉट अटैक इंडिया फॉर 12 years। फाइनली द सेकेंड टाइम ही अटैक्ट दिल्ली। शहाबुद्दीन गोरी जब वो इंडिया में एस्टैब्लिश करना चाहता था अपना रूल, ही स्टार्टेड अटैकिंग डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया बट ही कुड नॉट फॉरगेट हिज डिफीट। बट वो अपना जो हार था वो सहन नहीं कर पाता था क्योंकि उन्हें हराने वाला कोई राजा नहीं था, एक रानी थी क्वीन नाइकी देवी जिन्होंने शहाबुद्दीन गोरी को हराया था। क्वीन नाइकी देवी जो अनहिलवाड़ पाटन में उस टाइम पे रहती थी एंड ड्यू टू दैट शहाबुद्दीन गोरी डिड नॉट अटैक इंडिया फॉर 12 years और वो हार उसे सहन ना हुई और वो 12 साल तक वापस नहीं आए इंडिया में अटैक करने के लिए। बट 12 साल के बाद उन्होंने दिल्ली के ऊपर अटैक किया। पृथ्वीराज फॉट ब्रेवली बट विथाउट एनी प्रायर प्रिपरेशन और हेल्प। पृथ्वीराज फॉट ब्रेवली बट विथाउट एनी प्रायर प्रिपरेशन और हेल्प फ्रॉम द अदर राजपूत किंग्स। विथ हिज डिफीट द राजपूत रूल केम टू एन एंड इन दिल्ली। एज अ रिजल्ट शहाबुद्दीन गोरी एस्टैब्लिश्ड हिज रूल देयर एंड एक्सटेंडेड हिज किंगडम। आफ्टर शहाबुद्दीन हिज स्लेव हु वॉज ऑल्सो हिज कमांडर कुतुबुद्दीन ऐबक असेंडेड द थ्रोन एंड ही वॉज नोन एज द फाउंडर ऑफ स्लेव डायनेस्टी। As he did not attack India for 12 years, but he attacked and in that time Prithviraj was the king who brought very bravely, but due to lack of support from other Rajput kings and without any prior preparation, he was not able to sustain his kingdom and he lost against Shahabuddin Ghori. With his defeat,
राजपूत रूल केम टू एन एंड इन दिल्ली एज अ रिजल्ट. जैसे ही उनकी हार हुई पृथ्वीराज की, शहाबुद्दीन गोरी हैज एस्टैब्लिश्ड हिज रूल एंड स्टार्टेड एक्सपांडिंग हिज किंगडम. जैसे ही पृथ्वीराज की हार हुई, शहाबुद्दीन वहाँ पर नया राजा बना और धीरे धीरे उन्होंने अपना जो साम्राज्य था उसका डेवलपमेंट करना स्टार्ट कर दिया. शहाबुद्दीन गोरी के बाद जो नया राजा बना वो था उनका ही एक स्लेव यानी कि गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक, जो उनका कमांडर भी था, वो फिर राजा बना. और उन्हें ही कहा जाता है ही वॉज द फाउंडर ऑफ स्लेव डायनेस्टी. इसीलिए कुतुबुद्दीन ऐबक को स्लेव डायनेस्टी का फाउंडर माना जाता है. विद दिस द राजपूत रूल केम टू एन एंड इन दिल्ली. देर वॉज अ चेंज इन द एडमिनिस्ट्रेशन एंड सोसाइटी. वॉट काइंड ऑफ एन चेंजेस टुक प्लेस एंड वाई. थिंक अबाउट द क्वेश्चंस लाइक दिस. वी कैन इजीली थिंक अबाउट द आंसर्स दैट एज द डायनेस्टीज द रूलिंग डायनेस्टीज व चेंज इन दिल्ली द एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम विल ऑल्सो बी चेंज्ड एज द न्यू डायनेस्टी न्यू पीपल न्यू किंग इज अबाउट टू रूल इन द होल कंट्री. In place of valor and sacrifice, people started conspiring against each other for power. The throne of Delhi was stained with blood. जैसे ही हिंदुओं का शासन समाप्त हुआ, जैसे ही शहाबुद्दीन गोरी कुतुबुद्दीन ऐबक वहाँ पे आए और उन्होंने अपना ruling start किया, उस time पे अब valor और sacrifice, bravery और जो sacrifice थे उनकी जगह पे लोगों में कंस्पायरिंग यानी कि चीटिंग करना, धोखा देना अगेंस्ट ईच अदर फॉर पावर. सत्ता के लिए सबको धोखा देना, चीटिंग करना, ये सारी चीज़ें स्टार्ट हो गई थी. द थ्रोन ऑफ दिल्ली वॉज स्टेन्ड विद ब्लड और इसके कारण काफ़ी खून खराबा भी उस टाइम पे हुआ था. सो दिस इज़ व्हाट वी लर्न इन लेसन नंबर 6. आई होप यू मस्ट हैव अंडरस्टूड डिफरेंट पॉइंट्स अबाउट द लेसन एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम, जिसमें हमने देखा कि कैसे नया राजा सिलेक्ट होता है. उनके कई एग्जाम्पल भी है, वो भी आपको याद रखने हैं. फिर आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर में हमने देखा कि कैसे कैसे टेम्पल्स फोर्ट्स जो फेमस है आज भी वो कहाँ पे सिचुएटेड है और किस कारण वो फेमस है. उसके बाद लिटरेचर, कौन कौन से अच्छे राइटिंग वर्क की गई थी उस टाइम पे. देन एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम ऑफ विलेजेस एंड एट लास्ट वी हैव सीन अबाउट महमूद गजनी एंड द एंड ऑफ राजपूत ईरा. सो आई होप यू मस्ट हैव अंडरस्टूड. यू रीड द लेसन योरसेल्फ वन टाइम एंड वॉट एवर इम्पॉर्टेंट लाइन्स फ्रॉम द लेसन यू फील. अगर आपको लगता है कि इस लाइन में से वर्कबुक में, टेक्स्ट बुक में या एग्ज़ाम में कोई क्वेश्चन आ सकता है, तो वो लाइन आप अपनी नोटबुक में लिख देना, जिससे आपको नेक्स्ट टाइम पे जब भी आप लिखेंगे आंसर तो इजीली आपको याद रहेगा. सो दिस इज़ व्हाट वी लर्न इन दिस लेसन. आई होप यू मस्ट हैव अंडरस्टूड स्मॉल डिटेल्स अबाउट ऑल द पॉइंट्स ऑफ लेसन नंबर 6 एंड यू विल रीड एंड लर्न योर सेल्फ ऑल्सो एंड डू राइट पॉइंट्स इन योर नोटबुक. सो थैंक यू वेरी मच.